Hey guys, welcome back to the channel, and today I'll be talking about different medications for TMJ pain. Why does it happen? And most importantly, we'll talk about the management. तो TMJ pain is a very common type of condition. ये बहुत ज़्यादा common है हमारे general public में. What I feel, what I have studied, and the major cause of TMJ pain is because of stress, and mostly it occurs in females. तो ज्यादा से ज्यादा टीएमजे पेन ओल्ड एज इंडिविजुअल्स और यंग एंड इसका बाइमोडल प्रेजेंटेशन है. मींस बाइमोडल मींस इट अकर्स इन यंग इंडिविजुअल्स, फीमेल्स 30 to 35 इयर्स, एंड ऑल्सो इन एल्डरली एज पीपल. एल्डरली एज पीपल में कारण अलग अलग टाइप के होते हैं, जैसे ऑस्टियोआर्थराइटिस हो गया या फिर कोई भी टाइप ऑफ बोनी डिसऑर्डर इन एल्डरली. ओके, रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो गया एक एग्जाम्पल. इन यंगर इंडिविजुअल्स इट इज मोर ऑफ अ मायोफेशियल एस्पेक्ट. मीन्स आपके मसल्स की इनकोऑर्डिनेशन की वजह से टीएमजे पेन चालू होता है. अभी बहुत सारे कॉजेज होती हैं. अब व्हाट हैपेंस इज, कोई भी सिचुएशन अगर आती है, सपोज वी आर एट होम और कोई भी सिचुएशन आती है, तो हमारी बॉडी बहुत लोग क्या होता है कि अंदर से रिएक्ट कर जाते हैं और उस सिचुएशन से निकल जाते हैं. जैसे कि अगर कोई शॉर्ट टेम्पर्ड होता है तो फिर उसके अंदर वो गुस्सा इमीडिएटली निकल जाता है. कभी कभी क्या होता है कि हम अपना फीलिंग्स को शो नहीं कर पाते हैं और वो हमारे अंदर सबकॉन्शियसली हमारे अंदर बात दबी चली जाती है. जैसे आपने किसी ने आपको हर्ट किया, या फिर आप किसी बात से दुखी हैं, या फिर आपको किसी चीज का टेंशन है, जॉब की टेंशन, मैरिज, रिलेशनशिप्स, पैसे, ऐसे बहुत टाइप ऑफ टेंशन रहती है. तो उससे क्या होता है कि सबकॉन्शियसली हमारे माइंड में वो बात बैठ जाती है, एंड इन ऑर्डर टू गेट रिलीफ फ्रॉम इट, आप समझ रहे हैं ना मैं क्या बोल रहा हूं, उससे रिलीफ पाने के लिए हम कोई सबकॉन्शियस एक्टिविटी करते हैं. जैसे कि एग्जाम्पल, उंगलियां ऐसे फोड़ना, या फिर नाखून खाना, या फिर टीथ क्लेंचिंग करना. टीथ क्लेंचिंग मतलब दांतों से दांतों को रगड़ना. ठीक है, तो ये सबकॉन्शियस माइंड हमको ये सब चीजें करवाते हैं, और ये जो हम चीजें करते हैं ये इसके हम अवेयर भी नहीं होते कि हम ये एक्चुअली चीज कर रहे हैं. तो इससे क्या होता है कि इसको ब्रक्सिज्म बोलते हैं, और कभी कभी हम अपने दांत को ऐसे रगड़ते हैं, फुल नाइट रगड़ते हैं सबकॉन्शियसली. तो इससे हमारे जो टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट है इस पे बहुत ज्यादा इफेक्ट पड़ता है. अब टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट के बीच में कार्ट्रिज होता है, आर्टिकुलर डिस्क बोलते हैं इसे. तो ये आर्टिकुलर डिस्क में कभी कभी रप्चर्स आ जाते हैं, या फिर एलिस सिस्ट बोलते हैं, ये आ जाते हैं. तो ये जब रप्चर आते हैं तो हमारी जो जॉ की मूवमेंट है वो ठीक से नहीं होती है. तो हम जब भी ओपन करते हैं माउथ तो कट से साउंड होता है. जो डिस्क होता है उसकी मूवमेंट ठीक से नहीं होती है. जो कार्ट्रिज होता है, कार्टिलेज जो दोनों बोन्स के बीच में होता है, तो कभी डिस्क स्लिप होती है, तो उसको बोलते हैं इंटरनल डिरेंजमेंट ऑफ द टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट, विद रिडक्शन, विदाउट रिडक्शन. डिफरेंट टाइप्स के होते हैं. कभी कभी कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका एक बार माउथ ओपनिंग होता है तो खुल के ही रह जाता है, जॉ अटक जाता है. उसको बोलते हैं सबलक्सेशन, क्योंकि वो इलास्टिक कार्टिलेज पूरी फ्री हो जाती है. तो ऐसे बहुत सारे प्रॉब्लम है टीएम जॉइंट. और बहुत सारे लोग जो रात भर काम करते हैं, बहुत स्ट्रेस लेते हैं, तो उनको क्या होता है कि इस जॉइंट्स में पेन वगैरह हो जाता है. मसल्स जितने भी होती हैं हमारी, च्यूइंग की मसल्स, जो कि बहुत हार्ड फूड आइटम्स खाते हैं, जैसे कि हमारा मैसेटर मसल हो गया या फिर टेम्पोरालिस मसल हो गया, ये सब बहुत ज्यादा स्टिफ हो जाता है. तो इसकी वजह से भी हमारी टीएम जॉइंट प्रॉब्लम हो सकती है. बहुत सारे पेशेंट्स के दांत नहीं होते हैं, कभी कभी इस साइड के दांत नहीं होते, कभी कभी इस साइड के, तो उसकी जो टीथ की इनकोऑर्डिनेशन की वजह से भी हमको टीएमजे पेन हो सकता है. तो टीएमजे पेन का मेन कारण का कोई मेडिसिन नहीं है. इसमें हमको मैनेज करना होता है. हमको अगर टीथ जो जॉ हमारा सेट है, ऊपर का दांत जो नीचे के दांत से हमारा बैठता है, वो अगर ठीक से नहीं हो रहा है तो उसको हम ऑक्लूजल डिसहार्मोनी बोलते हैं, और उसको हमको डेंटिस्ट के पास जाकर ठीक करवाना होता है. तो ये एक मेजर कारण है कि टीएमजे प्रॉब्लम्स होने का. जैसे आप सुबह उठते हैं, मुंह खोलते हैं, तो आपको एक स्टिफनेस लगती है और एक कट साउंड आता है. तो दैट मीन्स यू आर गोइंग इनटू द टीएमजे प्रॉब्लम. और टीएमजे प्रॉब्लम एक लॉन्ग टर्म प्रॉब्लम है. इसका ऐसा कोई मेडिसिन नहीं है कि आप 5-6 दिन मेडिसिन खा लें और ठीक हो जाए. इसकी एक लॉन्ग टर्म रेमेडी होती है, और सारी रेमेडी मैं आज मैं बताऊंगा. तो सबसे पहले क्या होता है कि हमको कोई भी हार्ड फूड आइटम्स और च्यूई आइटम्स, च्युइंगम वगैरह, या फिर जिसको बहुत चबाना पड़े, वो बंद कर देना चाहिए. अगर हम नॉनवेज खाते हैं तो चिकन और मटन के बोन्स को ना चबाएं. अगर हम चना वना, जो हार्ड चीज, मिक्सचर, ये बंद करें. मुंह ज्यादा ना खोलें. अगर आप मुंह ज्यादा खोलेंगे तो आपके जॉइंट्स पे बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आएगी. जब भी हमको नींद आता है, जब भी हम यॉन करते हैं, तो हमको हमेशा हाथ को ऐसे नीचे
रख के करना चाहिए। माउथ ओपनिंग 1 फिंगर या 2 फिंगर से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। हमको हमारे जॉइंट को रेस्ट देना है, फिजिकली भी रेस्ट लेना है और मेंटली भी रेस्ट लेना है। अगर आप मेंटली रेस्ट नहीं लेंगे हमारे बॉडी में स्ट्रेस बहुत एक्यूमुलेट होता है, उसकी वजह से कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स काफी ज्यादा सिक्रीट होते हैं हमारे बॉडी में, जिसका पर्टिकुलर नेम होता है कोर्टिसोल। वो है मसल स्पाजम्स कराता है। तो मसल स्पाजम से फ्री होने के लिए हमको टेंशन फ्री रहना चाहिए, बिंदास रहना चाहिए, ठीक है। ये तो मैं सबको हमेशा बोलता हूँ। तो ये एक बात हो गई इंपॉर्टेंट। प्लस फोन पे ज्यादा बोलना या फिर कुछ ऑक्यूपेशनल हैजर्ड्स भी होते हैं जिसकी वजह से टीम में प्रॉब्लम होती है। लेकिन आप स्कूल टीचर हैं, आप जोर जोर से बच्चों को डांटते हैं, तो उससे भी क्या होता है कि हमारे जॉइंट्स पे इफेक्ट होता है। या फिर कोई किसी टाइप का अगर इंस्ट्रूमेंट बजाता है, जैसे कि कोई शहनाई प्लेयर है या फिर कोई ट्रम्पेट बजाता है, तो उनको भी टीएमजे प्रॉब्लम्स आती हैं। मोस्ट कॉमनली टीएमजे प्रॉब्लम्स उन लोगों को आती हैं जिनके टीथ नहीं होते हैं। अगर आपके मोलर टीथ नहीं है, ऊपर के हैं नीचे के नहीं है, तो उन टीथ को जल्दी से जल्दी जाके रिप्लेस करवाएं, क्योंकि टीथ रिप्लेस नहीं होगा तो खाने में आपको दिक्कत होगी, आपका फूड प्रॉपरली च्यू नहीं हो पाएगा। प्रॉपरली च्यू मतलब इस साइड से च्यू होगा तो इस साइड से च्यू नहीं होगा, तो हमारे जॉइंट पे उससे प्रेशर पड़ता है। इनइक्वल डिवाइडेड फोर्सेस, इनइक्वल फोर्सेस अगर पड़ती हैं तो हमारे जॉइंट्स पे प्रेशर पड़ता है। तो टीएमजे के बहुत सारी मेडिसिन भी आती है मार्केट में, अवेलेबल है। जैसे कि आप एसिक्लोफेनेक 200 mg कंट्रोल रिलीज वाला टैबलेट दे सकते हैं, जो कि काफी इफेक्टिव है। अगर आप 1 मंथ लेंगे, इट रियली वर्क्स वंडर्स, बहुत अच्छा हेल्प करता है ये हमारे टीएमजे डिसऑर्डर्स को ठीक करने के लिए। और जितने भी पेन मेडिसिन हैं वो सारी हमको नाइट टाइम में इवनिंग 7 to 8 o'clock खाना खाने के बाद लेनी चाहिए। अगर आप बोलेंगे कि खाना तो हम लोग लेट से खाते हैं, तो खाना खाने का टाइम भी इवनिंग 7 to 8 ही होता है। उससे ज्यादा अगर आप लेट करेंगे तो हमारा बॉडी की जो मेटाबॉलिज्म है वो ठीक से काम नहीं करती, स्लो हो जाती है मेटाबॉलिज्म। तो सही टाइम पे खाना खाएं, सही टाइम से नींद लें। तो ये एसिक्लोफेनेक CR 200 mg है, इसका दूसरा नाम है ज़ेरोडॉल CR, जो कमर्शियली अवेलेबल है, ज़ेरोडॉल CR 200। ये टैबलेट बहुत अच्छा काम करती है। दूसरा टैबलेट मैं यूजली जो प्रिस्क्राइब करता हूँ पेशेंट्स को, वो है यूबीनेक्स्ट LC, जिसमें L-कार्निटीन होता है 500 mg। अब L-कार्निटीन हेल्प्स इन मसल रिकवरी एंड ग्रोथ, एंड यूजली जो जिम गोअर्स होते हैं L-कार्निटीन 1000 mg तक खाते हैं, ताकि उनकी मसल्स जो उन्होंने फैटीग हुआ है मसल्स हमारी रिकवर हो सके। तो यूजली आई प्रिस्क्राइब दिस काइंड ऑफ मेडिसिन फॉर टीएमजे प्रॉब्लम्स। तीसरा टाइप ऑफ मेडिसिन हो गया जो हमारा एक सेंट्रल मसल रिलैक्सेंट्स हो गया, जैसे कि आप दे सकते हैं ज़ीरोडॉल PG75। मीन्स मैं सारे ज़ीरोडॉल का बोल रहा हूं क्योंकि ये सारी फॉर्मुलेशंस मुझे याद है। अब प्रीगाबालिन होता है ज़ीरोडॉल PG मतलब 75 mg, उसमें PG होता है। PG मतलब प्रीगाबालिन। अब प्रीगाबालिन क्या होता है, हमारे गावा रिसेप्टर्स पे काम करता है जो हमारे ब्रेन में होती है। मतलब हम जब अल्कोहल लेते हैं तो नशा होता है, तो उसमें गावा रिसेप्टर्स पे जाके वो अल्कोहल हिट करता है। वैसे ही जो हमारा गाबा रिसेप्टर है ब्रेन में, वो है ये जो प्री गाबा M75 जो होता है वहां पे एक्ट करता है, और हमारी सारी बॉडी की मसल्स रिलैक्स होने लगती हैं, सेंट्रल नर्वस सिस्टम भी रिलैक्स होने लगता है, तो मसल्स ओवरऑल रिलैक्स है। लेकिन इसका एक साइड इफेक्ट ये है कि रात को हमको जो ज्यादा नींद आती है ज़ीरोडॉल PG खाने से, और सुबह भी नींद थोड़ी देर से खुलती है, तो इसको थोड़ा इवनिंग में जल्दी लें, 6:37 PM। जो मैं सारे पेशेंट्स को प्रिस्क्राइब करता हूं कि ज़ीरोडॉल PG थोड़ा जल्दी खाया करें खाना खाने के बाद, ये एक अच्छी मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन मैं देता हूं थायोकोल्चिसाइड, ज़ीरोडॉल TH 4 mg और ज़ीरोडॉल TH 8 mg। अगर एडल्ट पेशेंट है, इफ इज कंप्लायबल, तो पेशेंट को ज़ीरोडॉल TH 8 mg में देता हूं ओनली वंस इन अ डे फॉर 15 to 20 days। तो देखिए टीएमजे प्रॉब्लम के लिए जो मेडिसिन है ना, 3 दिन 4 दिन से ठीक नहीं होता है। यू हैव टू टेक इट फॉर अ लॉन्ग टाइम। 15 to 20 days का आपको मिनिमम एक कोर्स करना जरूरी है, और उसके साथ गैस्ट्राइटिस की मेडिसिन भी लेना है, क्योंकि दीज ऑल मेडिसिन कॉजेज गैस्ट्राइटिस। ये हो गया मेडिसिनल एस्पेक्ट। अगर आप प्लेन आप इसके साथ यू कैन एड ऑल्सो सम अदर काइंड ऑफ मेडिसिन विच रिड्यूसेस द इन्फ्लेमेशन, लाइक काइमोरल 40। काइमोरल 40 जो होता है काफी इजीली अवेलेबल है मार्केट में। इसमें ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, ये सब एंजाइम्स रहती हैं जो हमारे बॉडी में इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स को कम करती हैं, तो ये भी आप ऐड कर सकते हैं मेडिसिन में। पहले तो हो गया आपको साइकोलॉजिकल, मैंने बताया कि स्ट्रेस फ्री रहना है। दूसरा हो गया आपको कुछ कुछ प्रिकॉशंस करनी है, जो मैंने बताया, ज्यादा फोन पे बात नहीं करना है। तीसरा हो गया मेडिसिन। चौथा हो गया कि हमको जब भी हम लोग जैसे कि सुबह उठते हैं तो हमको गर्म पानी और ऑल्टरनेटली कोल्ड वाटर का हमको यहाँ पे फर्मेंटेशन लेना चाहिए। जैसे अगर आप एक टॉवल में हॉट वाटर को अच्छे से डुबो के उसमें यहाँ पे 5 मिनट के लिए लें, अगले ही मोमेंट आप कोल्ड से उसको इस जगह पे सेंक दें, तो उससे आपको टीएमजे में
काफी हेल्प आएगी उसको, जो मूवमेंट उसको थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी आएगी टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट में। और कभी भी ऐसे मुंह को ओपन क्लोज या फिर ऐसे ऐसे जॉ को हिला के देखना कि साउंड आ रहा है कि नहीं, ऐसा कभी ना करें, ठीक है। अब आ गया आपका चौथा जो पांचवा मैनेजमेंट हो गया, वो है आपके फिजियोथेरेपिस्ट के पास। अगर आप बहुत सारी ट्रीटमेंट अवेलेबल हैं, जैसे कि हो गया टीएमजे अल्ट्रासाउंड। टीएमजे अल्ट्रासाउंड उनके पास एक प्रोब रहता है जो कि जेल लगा के आपको यहाँ पे अल्ट्रासाउंड थेरेपी धीरे धीरे देता है, उससे काफी बहुत अच्छा इफेक्ट आता है। टीएमजे पेन बिल्कुल रिड्यूस होता है। दूसरी चीज है टेंस थेरेपी, ट्रांसक्यूटेनियस इलेक्ट्रिक नर्व स्टिमुलेशन। टेंस थेरेपी और अल्ट्रासाउंड हैज बीन प्रूवन टू बी ग्रेट एफिकेसी इन टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट डिसऑर्डर्स। लेकिन ये सब खुद से नहीं करना है, पहले डॉक्टर के पास जाके एक्सरे करवाना है, ऑर्थोपेंटामोग्राम एक्सरे, ओपीजी बोलते हैं इसको आप करवाएं अपने डेंटिस्ट के पास, या फिर अगर आपके शहर में डेंटिस्ट अवेलेबल नहीं है तो किसी भी नजदीकी डेंटल कॉलेज में जाके। अब वो डेंटल कॉलेज आप कैसे ढूंढेंगे, आप गूगल में सर्च करिए डेंटिस्ट या फिर डेंटल कॉलेज नियर मी। अगर ऐसा मारेंगे तो आपके शहर या गांव से नियरेस्ट डेंटल कॉलेज पता लग जाएगा और आप वहां पे जाके चेकअप करा सकते हैं। काफी लोग मुझे पूछते हैं हम कहाँ जाके दिखाएं, मैं उनको यही बोलता हूँ गूगल बेस्ट है। गूगल सब चीज बता देता है कि कौन सी चीज कहाँ पे है। तो डेंटल कॉलेज आप अगर आप जाएंगे तो वहां पर आप ओरल मेडिसिन में डिपार्टमेंट में जाके, हर कॉलेज में डेंटल कॉलेज में ओपीजी मशीन होती ही है, तो वहां पे जाके आप ओपीजी करवाएं, अपने डेंटिस्ट को दिखाएं और जो भी फिजिशियन अवेलेबल है वहां पे दिखाएं। और उसके बाद अपना ट्रीटमेंट पर्टिकुलरली प्रोटोकॉल है, ट्रीटमेंट प्रोटोकॉल, खुद से ट्रीटमेंट ना करें। और ये वीडियोस की काफी रिक्वेस्ट आ रही थी इसलिए मैंने बनाया। तो आज का वीडियो यहीं एंड करते हैं। आई होप यू लाइक इट, और यू कैन ऑल्सो बिकम माई चैनल मेंबर बाय प्रेसिंग द ज्वाइन बटन नेक्स्ट टू द सब्सक्राइब बटन। और प्लीज डू सब्सक्राइब, वी आर गोइंग टू बिकम अ बिग फैमिली ऑफ 50,000 सब्सक्राइबर्स, और बहुत खुशी की बात है। और ये बहुत जल्द होने वाला है, अगले आई थिंक नवंबर तक हो जाएगा। तो प्लीज डू ज्वाइन मी सो यू कैन गेट स्पेशल पर्क्स एंड आई कैन गिव स्पेशल वीडियोस एंड बिहाइंड द सीन वीडियोस फॉर ऑल माई मेंबर्स। ऑलरेडी 12 या 15 मेंबर या कुछ, आई डोंट रिमेंबर कितना मेंबर्स बन चुके हैं, तो फिर उनके लिए स्पेशल वीडियो भी आएगा। टिल देन हैव अ वेरी ग्रेट डे, स्टे सेफ।